नमस्कार आपण मानकु आभा क्रिएशन को स्वागत करुछि मु केदारनाथ साहू। आज भ्रमण रे आमे जाउछे आम ओडिशा राज्यर पड़ोसी छत्तीसगढ़ राज्य सीमांत रे थिबा शिशुपाल पहाड़ को सोहेला ठारू 45 किलोमीटर दूर रे अवस्थित एही मनोरम प्राकृतिक पहाड़ को चढ़ीबार एक निहारा अनुभव करि पारिबे। रायपुर रोड रे जीवा समय रे सिंहड़ा रुद्रेश्वरी मंदिर आग को आसिला परे पड़े एक स्थान गोटे छक पड़े राफेल जोठारे कि छुईपाली अच्छी छत्तीसगढ़ राफेल साधारणतः गोटे समय रे भारतीय राजनीति रे गोटे आलोड़न सृष्टि करथिला एवं सही राफेल छकरू 12 किलोमीटर दूर रे एई मनोरम प्राकृतिक स्थानटी अवस्थित। सीधासलख भाव में तीक्ष्ण भाव में पहाड़ को प्राय 2 किलोमीटर चढ़ा पड़े। प्रस्तर पहाड़ बहुत सुंदर मनोरम दृश्य एटारे अच्छी। शीत समय रे ए स्थान को आसिले बहुत भल लगे। ए नियारा स्थान अनुभूति को आपण माने देखिबे एवं यही स्थान को समय सुविधा देखि आपण बुलिबा को मध्य आसी पारंते एवं हमर ए वीडियो को देखंतु, लाइक करंतु, कमेंट दियंतु एवं शेयर करंतु तथा सब्सक्राइब करंतु। नमस्कार।
नमस्कार। आम अच्छे गोटे प्राचीन शिव मंदिर जेनटा कि आमर शिशुपाल पहाड़ पूरा शीर्ष सदस्य अच्छे। जितेबाला शिशुपाल पहाड़ पर आम चढ़ुचु से समय जेना पूरा लास्ट मुवमेंट होचे जेन झरणाटा पड़ुचे पूरा आपण मैंने देखिए बाहुबली फिल्म लेखा सेन झरणाटा उतरुचे और तार आके आके आसला परे आम गोटे लास्ट पॉइंट के पहुँचीचु जिन जगह शिव भगवान पूजा करा आम शिशुपाल पहाड़ पूरा लास्ट मोमेंट के पहुँचीचु। झरणाटा जेनु आके आके झरणा सागे सागे आम ऊपर के आसला बेले ये जगह गोटे शिव मंदिर अच्छे गोटे प्राचीन शिव मंदिर एना गोटे धन्यवाद देवार कथा जे ई जगह गोटे एंता मंदिरटे थिबा बोली आम भावी नहीं किंतु गोटे सुंदर मंदिरटे अच्छे शिव मंदिर एटा पूजा भी करा होचे। आपण मैंने भी आसुन देखुन